तो ये है एक इंटरसेप्टर 650 जो हमारे पास आई है महाराष्ट्र से। इसके अंदर हमें कुछ टेक्निकल चेंजेस करने हैं, जैसे इसके अंदर हम लोग को टायर डालना है ब्रॉड। इसमें अभी 130 mm का जो बाय डिफ़ॉल्ट कंपनी टायर आता है वो हटा के हमको 150 mm का टायर यूज़ करना है। और इस बाइक के अंदर हम लोग इंडिकेटर्स यूज़ करने वाले हैं। अभी जावा स्क्रैम्बलर या एसडी स्क्रैम्बलर जो आई थी उसके इंडिकेटर्स, टेल लाइट यूज़ करने वाले हैं। इस बाइक में हमने कुछ टाइम पहले एक हैंडल इंस्टॉल किया था, स्टॉक हैंडल को हटा के, वो आप देख सकते हैं। इस बाइक में 150 mm का जो टायर डालना है वो इस रिम पे नहीं चलेगा, और अगर इस पे लगाया तो सिकुड़ जाएगा। इसके लिए हमने इसके लिए स्पेशली इंपोर्टेड रिम बाहर से बुलवाया है। हम देख सकते हैं आप, ये वो रिम है मेड इन मलेशिया। ये एल्यूमिनियम रिम आता है ब्रॉड टायर के लिए। इस पर आप इजीली 150-160 टायर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो देखते हैं, अब काम शुरू करने वाले हैं। होने के बाद ये सब कैसा लगता है। क्या से क्या हो गया बेवफा तेरे प्यार में। ये लेफ्ट वाला ओरिजिनल साइज़ है और राइट वाला जो अभी इंस्टॉल करने वाले हैं, लेफ्ट वाला 130 है और ये 150 है। ये आगे है हब और रिम तैयार होके, पाउडर कोट होके अब जा रहे हैं स्पोक्स डालने के लिए। व्हील्स रेडी हो गए हैं। तो फाइनली टायर इंस्टॉल कर दिया हमने 150 mm का वाइड रिम के साथ इस बाइक में। फ्रंट अलॉय और हब को भी ब्लैक पाउडर कोट करवाया है हमने। इसमें देखिए इंडिकेटर चेंज किए हैं। देखिए अब इस बाइक का लुक कैसा आ रहा है वाइट टायर के साथ। ये पीछे का टेल टाइड भी हमने यूज़ किया है। तो ओवरऑल हमारा काम कंप्लीट हुआ। आप लोगों को अगर ये पसंद आए तो अपने कमेंट्स से हमें ज़रूर बताइएगा। थैंक यू।